नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र झा एक बार फिर स्टडी विद गुरु मंत्र में आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आज मैं फिर से एक आरआरबी एनटीपीसी के लिए एक वीडियो लेके आया हूं और ये जीके के इसमें पिछले वर्षों के 30 प्रश्न हैं और 2019 में भी ये प्रश्न आ सकते हैं। और ये प्रश्न अगर आप पे आते हैं तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं और ये ग्रुप डी के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और इससे पहले मैं 5 वीडियो अपलोड कर चुका हूं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट के रूप में दे दिया है। आप वहां पे जाके इन वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो का पहला प्रश्न है, किस अभयारण्य को पूर्व में भरतपुर पक्षी अभयारण्य के रूप में जाना जाता था? तो यहाँ पर 4 विकल्प दिए हैं। अब और ये भरतपुर पक्षी अभयारण्य का नया नाम है ऑप्शन डी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। आपको ध्यान रखना है, प्रश्न ऐसे भी पूछ लेता है वो कि केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान किस जगह पे है या किस राज्य में है। तो आपको भरतपुर राजस्थान टिक करना है। तो डी ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रसिद्ध यात्री जहाज टाइटैनिक किस देश का था? दोस्तों, टाइटैनिक विश्वविख्यात है, इसके बारे में सभी लोग जानते हैं और ये इस प्रश्न में पूछा गया है किस देश का था। तो टाइटैनिक ऑप्शन सी ग्रेट ब्रिटेन यानी कि इंग्लैंड का था और 1911 में ये दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संधि के परिणाम स्वरूप तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध समाप्त हो गया था? तो दोस्तों, तृतीय एंग्लो मैसूर युद्ध श्रीरंगपट्टनम की संधि के परिणाम स्वरूप समाप्त हो गया था। तो ए विकल्प इसका सही उत्तर है। तो अगले प्रश्न की तरफ जल्दी से बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, एक ब्लॉटिंग पेपर स्याही कैसे सोखता है? तो दोस्तों, ब्लॉटिंग पेपर या जिसे हम हिंदी में कहते हैं स्याही सोखता, तो ये स्याही को किस प्रकार सोखता है? तो इसका जो सही उत्तर है केश का कैपिलरी क्रिया। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों, प्रश्न आपके अच्छे लग रहे हों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस रंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है? वेवलेंथ। तो दोस्तों, पूछा है किस रंग की तरंग दैर्घ्य सबसे कम होती है? तो तरंग दैर्घ्य सबसे कम बैगनी रंग की होती है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। और पूछता है कि किस रंग की तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होती है? तब वहाँ पे हमें लाल रंग चुनना होता है। सबसे कम के लिए बैगनी और सबसे अधिक के लिए लाल रंग होता है। तो अगले प्रश्न की तरफ जल्दी से बढ़ते हैं। गर्म हवा के गुब्बारों में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? तो दोस्तों, आपने देखा होगा आसमान में बहुत बड़े बड़े जो गुब्बारे दिखते हैं और नीचे एक सिलेंडर लगा होता है। तो उन सिलेंडरों में कौन सी गैस भरी होती है? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रोपेन गैस भरी होती है, इसलिए बी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्न बंदरगाहों में से कौन सा एक नदी तटीय बंदरगाह है? तो नदी तटीय बंदरगाह, यहाँ पर 4 विकल्प दिए हैं, आपको सही ऑप्शन चुनना है। तो नदी तटीय बंदरगाह ऑप्शन सी हो जाएगा। कोलकाता बंदरगाह नदी तटीय बंदरगाह है। तो दोस्तों, ये जो सभी मैंने प्रश्न लिए हैं आरआरबी एनटीपीसी 2016 में आए हुए प्रश्न हैं और इस बार भी इनके आने के पूरे चांस हैं। तो आप इनको अच्छे से याद करके रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा ब्रह्मांड कितना पुराना है? तो दोस्तों, ये प्रश्न है, इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ए ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाता है। तो यहाँ आपको अच्छे से ध्यान रखना है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हीमोग्लोबिन में निम्न में से कौन सी धातु मौजूद होती है? तो दोस्तों, हीमोग्लोबिन में जो मुख्य धातु होती है वो होती है लोहा, आयरन। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाता है। आपको ये ध्यान रखना है, हीमोग्लोबिन लोहे से संबंधित है, हीमोग्लोबिन में लोहा होता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। किस वर्ष में पूना समझौता पर हस्ताक्षर किए गए थे? तो दोस्तों, पूना समझौता पर हस्ताक्षर ऑप्शन डी 1932 में हुए थे और महात्मा गांधी और BR अम्बेडकर के बीच ये पूना समझौता हुआ था। तो डी विकल्प इसका सही उत्तर है।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। SMS का जनक किसे माना जाता है? दोस्तों आजकल जो मोबाइलों के द्वारा SMS भेजे जाते हैं उसका जनक किसे माना जाता है, या SMS की रचना किसने की थी? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन बी, मैटी मैकोनेन ने SMS की रचना की थी, या SMS को उसने बनाया था। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ। किस युग के दौरान डायनासोर फले फूले? तो दोस्तों ये प्रश्न ऐसे भी पूछा जा सकता है कि डायनासोर काल को किस नाम से भी जाना जाता है? तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन डी, मेसोजोइक इरा। तो डायनासोर को मेसोजोइक इरा के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि डायनासोर जब हुए थे या जब वो जीवित थे उस युग का नाम मेसोजोइक इरा था। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जीरो माइलस्टोन को ब्रिटिश द्वारा स्थापित किया गया था, जो इस बिंदु का प्रयोग सभी दूरियों को मापने के लिए करते थे। तो ये कहाँ है? तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार एग्जाम में आता है। तो जीरो माइलस्टोन नागपुर, यानी ऑप्शन सी इसका सही उत्तर, नागपुर में स्थित है और नागपुर से ही हर जगह की वो दूरी मापते थे। तो नागपुर इसका सही उत्तर है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मनुष्य में ताप नियमन को द्वारा नियंत्रित किया जाता है। तो दोस्तों ताप नियमन या टेम्परेचर को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? तो इसका जो सही उत्तर होता है हाइपोथैलेमस के द्वारा ताप को नियंत्रित किया जाता है। तो बी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, आधुनिक लॉन टेनिस खेल की शुरुआत कहाँ से हुई थी? दोस्तों लॉन टेनिस कह लें या टेनिस कह लें एक ही बात है, और पूछा है कहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी। तो ये इंग्लैंड के बर्मिंघम से इसकी शुरुआत हुई थी। ऑप्शन सी इसका सही विकल्प है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पोताला महल का क्या महत्व? दोस्तों पिछले किसी एक एग्जाम में ये पूछा गया था, पोताला महल कहाँ पे स्थित है? तो जो पोताला महल है ये दलाई लामा का सर्दियों के समय का पुराना आश्रय स्थल है। तो दोस्तों ये जब पुराने समय में दलाई लामा सर्दियों के दिनों में इस पोताला महल में रहा करते थे। तो डी विकल्प इसका सही उत्तर है। और ये दोस्तों ये प्रश्न आपको अच्छे लग रहे हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है हमारा, मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया था? दोस्तों मनुस्मृति का अंग्रेजी में अनुवाद ऑप्शन बी जॉर्ज बुलर ने किया था। तो बी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? तो दोस्तों अभी ये 2016 में ये पूछा गया था और अब भी वही हैं, अभी उनका मतलब बदली नहीं हुई है, उनका ट्रांसफ़र नहीं हुआ है। तो जो राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं ऑप्शन ए अजीत डोभाल हैं। ए विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, निम्न में से गैसों में से किसमें एक तीखी गंध होती है? तो तीखी गंध, ये चार विकल्प दिए हैं, तीखी गंध अमोनिया में होती है। तो ए विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। एक विषुव एक वर्ष में कितनी बार आता है? तो दोस्तों एक विषुव एक वर्ष में, आपको जल्दी से कमेंट करना है अगर इसका उत्तर आपको पता हो। विषुव का मतलब होता है दिन रात का बराबर होना। तो एक विषुव एक वर्ष में कितनी बार आता है? तो भारत में ये 2 बार आता है। एक तो आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। तो ऑप्शन इसका बी विकल्प सही हो जाएगा। तो अगले प्रश्न की तरफ हम बढ़ते हैं। जल शोधन के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? दोस्तों जल शोधन या जल की पानी की सफाई के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन सी सही हो जाता है, एलम। एलम को फिटकरी भी कहा जाता है, फिटकरी का दूसरा नाम एलम है। तो सी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा दंत वल्क से बना होता है, दंत वल्क यानी इनेमल, जो दांतों का इनेमल है किसका बना होता है? तो ये पूछा है। तो 4 विकल्प दिए हैं, आपको जल्दी से कमेंट करना है। तो इसका जो सही उत्तर है ऑप्शन ए कैल्शियम फॉस्फेट से दांतों का इनेमल बना होता है। तो ए विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित नेटवर्क टोपोलॉजी में से किसका संचरण गति उच्चतम होती है? तो दोस्तों इस प्रश्न में पूछा गया है किस टोपोलॉजी में जो डाटा ट्रांसफ़र करते हैं उसकी
स्पीड अधिकतम होती है। तो दोस्तों इसका सही विकल्प है ऑप्शन ए। लोकल एरिया नेटवर्क में ये गति उच्चतम होती है क्योंकि ये एक बिल्डिंग में लगाए जाते हैं और डाटा का आदान प्रदान करना होता है एक ही बिल्डिंग में, एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में, तो इसकी स्पीड सबसे अधिकतम होती है। तो ए विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जहां यह मानते हैं कि भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया उस स्मारक का नाम बताएं और जिसे सीट ऑफ द होली बुद्ध भी कहा जाता है। तो दोस्तों उस स्मारक का नाम यहाँ आपको बताना है। ऑप्शन दिए हैं सामने आपके स्क्रीन पर, तो आपको जल्दी से चुनना है। तो इसका जो सही विकल्प होगा ऑप्शन ए, धामेक स्तूप सारनाथ, इसका सही उत्तर है। तो दोस्तों ये प्रश्न अच्छा है, आप इसे नोट करके रख सकते हैं। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर एंड्रॉयड 2007 में किस कंपनी ने विकसित किया था। दोस्तों बहुत अच्छा प्रश्न है, एग्जाम में आने लायक प्रश्न है और 2016 में ये पूछा भी गया था। और सभी मोबाइल चलाते हैं, एंड्रॉयड मोबाइल चलाते हैं, सभी में ये ऑपरेटिंग सिस्टम काम करता है। तो पूछा है ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण किस कंपनी ने किया था। तो यहाँ पे हमारे पास 4 विकल्प हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण गूगल कॉरपोरेशन ने किया था, यानी कि बी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है हमारा, पहला उपग्रह था जिसे अमेरिका द्वारा 1958 में प्रक्षेपित किया गया था। दोस्तों अमेरिका द्वारा सर्वप्रथम किस ग्रह को प्रक्षेपित 1958 में किया गया था, उपग्रह को प्रक्षेपित किया गया था, ये प्रश्न पूछा है। तो अमेरिका का सर्वप्रथम जो उपग्रह था उसका नाम है ऑप्शन डी, एक्सप्लोरर 1, यानी कि डी विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। तो अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। प्रश्न है, उपयुक्त विकल्प द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। तो दोस्तों यहाँ पे 3 खाली जगह दी हैं और आपको ऑप्शन में से वो फिल करनी है। तो नीले लिटमस को लाल रंग में बदल देता है, लिटमस को नीले रंग में बदल देता है। तो दोस्तों अम्ल नीले लिटमस को लाल रंग में बदल देते हैं और क्षार लाल लिटमस को नीले रंग में बदल देता है। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। पहली जो खाली जगह है उसमें अम्ल आएगा और दूसरी खाली जगह में क्षार आएगा और तीसरी जो खाली जगह है उसमें लाल आएगा। तो ये प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट प्रश्न है। तो अगले प्रश्न को देख लेते हैं। प्रश्न है, निम्न में से कौन हरियाणा हरिकेन के नाम से प्रसिद्ध है। दोस्तों किसे हरियाणा हरिकेन के नाम से जाना जाता है, ये प्रश्न में पूछा गया है। तो हरियाणा हरिकेन के नाम से कपिल देव को जाना जाता है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाता है। तो चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। इंडियन नेशनल आर्मी का गठन किसके द्वारा किया गया था। तो इंडियन नेशनल आर्मी का गठन मोहन सिंह ने किया था, यानी कि ए विकल्प इसका सही उत्तर हो जाता है। दोस्तों प्रश्न है, जलियांवाला नरसंहार का बदला लेने के लिए लंदन में जनरल ओ डायर को किसने मारा था। तो इसका जो सही उत्तर है, लंदन में जनरल ओ डायर को, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है, सरदार ऊधम सिंह ने मारा था। तो बी विकल्प इसका सही उत्तर है। दोस्तों तो आज की वीडियो में बस इतने ही प्रश्नों को मैंने लिया है। ये कुल मिला के 30 प्रश्न थे और अच्छे लेवल के थे, एग्जाम में आने लायक थे। अगर आपको प्रश्न अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन को अवश्य प्रेस कर दें, जिससे कि अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।